अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। बताया था मैंने आप लोगों की मेरी नेक्स्ट वीडियो हाइकिंग ट्रिप पे होगी। तो हाँ, फाइनली आज वो दिन आ गया और हम जा रहे हैं हाइकिंग ट्रिप पे। इस हाइकिंग ट्रिप पे हम 3 दिन गुजारेंगे। पहले गिबिन जबा जाएंगे, फिर बीच में और जगह थे वहाँ जाएंगे और हमारे फाइनल डेस्टिनेशन जो है वो होगी दराल लेक। हाँ, तो पहले हम वहाँ जाएंगे, 3 दिन गुजारेंगे हम वहाँ। तो मेरे साथ इस ट्रिप में मेरे 3 दोस्त और हैं, एक हसनैन है और वहीन नवाब और जिगर खान। तो उनको भी आप लोगों के साथ मिलाऊंगा रास्ते में। हमने पूरी तैयारी कर ली है, तो चलो फिर चलते हैं आगे क्या सीन है।
خوباسی شملی بره د جدای الله بی خوباسی د دیز چاودی او زندگی بی الله بی خوباسی شملی بره د جدای بی الله بی خوباسی کوړی نظر چرت نشي یار د کور چرت نه دی راوتلی हाँ दोस्तों, तो कैसा लगा? अच्छा नहीं लगा? सारी इस बात के लिए मुआज़रत खाओ कि जब से स्टार्ट में बात हुई थी आपसे, फिर उसके बाद बात नहीं हुई आप लोगों से, क्योंकि रात को हम यहाँ पहुँचे तो फिर बहुत सारा काम था, वो काम करना था, मतलब खाने के लिए कुछ इंतज़ाम करना था, फिर तक भी बहुत गए थे तो इसलिए सोना पड़ा। उसकी भी वीडियो बनाई है थोड़ी सी, वो आगे देख ली होगी आप लोगों ने। तो अब सुबह सुबह का टाइम है, 7 बज रहे हैं, अब ये भी उठी है, आप लोगों ने देखा है। और माशाल्लाह बहुत फर्स्ट क्लास माहौल है यहाँ का। अब पहला स्टॉप था गबीन जबा, और अब यहाँ से बहुत आगे भी जाना है, दराल डंडा जाना है, और मतलब फिर उस साइड पे जाएंगे ना बहरीन की तरफ। और यहाँ पे हमने रात गुजारी है, वहाँ पे टेंट लगाया हुआ था, वहाँ पे आग जलाई और खाना पकाया, और मतलब जो खाने के लिए जो सेटिंग की थी वो कर ली। अब बस 15-20 मिनट में यहाँ से रवाना होंगे, मतलब चाय वाय पी लेंगे, या फिर यहाँ से रवाना होंगे और आगे आप लोगों को दिखाएंगे कि आगे क्या सीन है।